हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सबका फार्मा मेडिसिन पर। आज हम बात करने वाले हैं एरिस्टो फार्मास्यूटिकल कंपनी की जो सिरप आती है एम्ब्रोडिल एस। इस सिरप का रिव्यू करने वाले हैं, इस सिरप के बारे में जानने वाले हैं हम कि इस सिरप का कब यूज़ किया जाता है, किस प्रकार की खांसी में इस सिरप को पेशेंट को दिया जाता है, डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो ये 100 ml की पैकिंग में आती है, एरिस्टो फार्मास्यूटिकल कंपनी की आती है और इसके अंदर रहता है एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एंड सल्बूटामोल इसके अंदर रहता है। दोनों में इंग्रेडिएंट की बात कर लें तो कितने mg में ये अवेलेबल स्ट्रेंथ में रहता है। एम्ब्रोक्सोल जो रहता है वो 30 mg में इसके अंदर अवेलेबल रहता है और सल्बूटामोल जो है इसके अंदर 1 mg के फॉर्म में उपलब्ध रहता है। अब इसकी बात कर लेते हैं कि किस प्रकार की खांसी में इसका यूज़ किया जाता है। खांसी कई प्रकार की होती है, आपको सूखी खांसी भी हो सकती है, बलगम वाली खांसी भी होती है, बलगम पतला भी आता है, बलगम गाढ़ा प्रकार के भी आता है, कई प्रकार की खांसी रहती है। तो इस सिरप का उपयोग किया जाता है सूखी खांसी में, ड्राई कफ में इस सिरप का यूज़ किया जाता है। इसको आप सूखी खांसी में यूज़ कर सकते हैं, जब आपको बलगम वाली खांसी नहीं हो तब इसका आप यूज़ कर सकते हैं। इसे आप खांसी के साथ साथ यदि आपको सांस लेने में भी कठिनाई हो रही हो या फिर सांस लेते टाइम आपको घड़घड़ाहट की आवाज़ भी आ रही हो या सीने में ऐसा महसूस हो रहा हो कि कुछ आवाज़ आना हो, सीटियाँ जैसी बज रही हो, उस कंडीशन में भी आप इस सिरप को ले सकते हैं अपने डॉक्टर की सलाह अनुसार। ये इतनी बढ़िया रिज़ल्ट देती है, ये सिरप बहुत ही अच्छी कंपनी की आती है और अच्छा रिज़ल्ट आपको ड्राई कफ में देती है। इस सिरप का डोज के बारे में बात कर लेते हैं। एडल्ट में इस सिरप का डोज जो है वह 10 ml है। दिन में 2 से 3 बार आप इसे 10 ml ले सकते हैं। 5 से 6 घंटे के अंतर से आप इसे ले सकते हैं। बड़े व्यक्ति के लिए 18 से 60 साल तक के व्यक्ति आप इसे ले सकते हैं और 5 साल से 10 साल तक के बच्चों में इस सिरप को आपको 5 ml देना है। 5 ml 2 बार सुबह और शाम देना है आपको इस सिरप के। और जो 10 साल से 15 साल 18 साल तक के व्यक्ति से 7 ml या 7.5 ml आप ले सकते हैं 2 बार। तो आपको इस सिरप से काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। आप इसे यूज़ करिए अपने डॉक्टर के सलाह अनुसार। और अब इसके साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट रहते हैं इसके। तो इसके आम साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं कि आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है या ऐसा सिर भारी भारी आपको महसूस हो सकता है या कुछ भी आपको उल्टियाँ जैसी हो सकती हैं। ये सब साइड इफ़ेक्ट इसके देखे गए हैं। डोज के बारे में हमने बात कर ली है, साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात कर ली है। और जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं या फिर जो माएँ दूध पिलाती हैं वे ले सकते हैं, पर अपने डॉक्टर की सलाह से ज़रूर लें। आप इसे अपने डॉक्टर को एक बार बताएं कि हम ये सिरप लेना चाहते हैं, तब आपके डॉक्टर की सलाह अनुसार आप इसे ले सकते हैं। और 60 साल से ज़्यादा के व्यक्ति इस सिरप को ले सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। और आपको इसको लेने के बाद हेवी मशीन हो या फिर ड्राइव नहीं करना है, आपको इसे लेने के बाद काफ़ी आराम करना है। इसके साथ साथ आपको जो है गर्म पानी के या फिर आपको बफ़ारे जैसे बोलते हैं वह भी आप इसे ले सकते हैं, जिसे बोलते हैं स्टीम इन्हेलेशन। आप वो भी ले सकते हैं जब आपको सांस लेने में कठिनाई होती हो, जब आपको घड़घड़ाहट की आवाज़ आती हो, तब आप इसे ले सकते हैं। और यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।